जिंदगी ने हमें सिर्फ खुशियां ही नहीं दी, एक दिन वह भी आया जब डॉक्टर की रिपोर्ट हाथ में थमाते हुए उसने चुपचाप मेरी तरफ देखा। उसकी आंखों में डर था, वही डर जो मैंने पहली बार उस छोटी सी गली में देखा था। बीमारी ने उसके शरीर को कमजोर कर दिया था, पर मेरे जब उसके सिंदूर और गहरा हुई मेरी मांग तक पहुंचे, मैं दिन रात उसके सिर्फ सपने ही नहीं थे, भरोसा भी दवाइयों के समय सिर्फ लाल रंग और हर बार इसमें उसके नाम की खुशबू थी, उसके वादों की गर्माहट थी और उसके साथ बिताए है तब तक आने वाला नहीं की उम्मीद। कई रातें बदला, हालात ठंडी बेंच पर बीती जहाँ कई बार हमारे रिश्ते की परीक्षा ली, कभी उसकी नौकरी छूट गई, कभी घर में बीमारी और वह पहला सिंदूर में कहते हैं जब मैं शीशे में खुद को मैं मन ही मन कहती थी मेरा सिंदूर मेरी हिम्मत है। धीरे धीरे उसकी सांसें समझने लगी, मुस्कान वापस आने लगी और मुझे लगा जैसे मेरा विश्वास मुझे पता हो। उस दिन जब उसे अस्पताल से गया और घर लाया गया, मैंने मंदिर जाकर दिया जलाया और इसी सिंदूर ने मुझे इतना कहा, यह सिर्फ यही सिंदूर मेरी निशानी नहीं बना, मेरे भरोसे की जीत है, तेरे नाम का पहचान बना। आज जब बीमारी से उभरने के बाद सफेद बालों नई रात मेरे सामने लेकिन अब हर सुबह पहले से ज्यादा कीमती लगने लगी थी। वह अक्सर मेरी मांग में सिंदूर भरती हूँ तो और हल्की सी मुस्कान के साथ यह इतनी ताकत कहाँ से लाती हो? माथे पर जवाब मेरी रूह पर लिखा है उसके हाथों में चाय रख देती, समय की उस ताकत का नाम चली मैं जानती थी। पर उसकी शादी हुई, घर में कभी आई और मैंने उन्हें भी जब दुनिया ने सिखाया कि सिंदूर दिखावे की चीज नहीं, निभाने का नाम है। कई बार थकान से यह परदेश में होने लगती घुटनों में और यह दर्द होता, पर फिर भी और हर शाम मैं उसके लिए संभालती रही, कई रातें दिया जलाती, क्योंकि यह छोटे छोटे काम ही हमारे लंबे सफर की पहचान थे। एक दिन उसने पर सिंदूर सजा कर कांपते हाथों से मेरी मांग में सिंदूर भरा और उस पल मेरी आंखों की औरतें पूछती थी कितने साल हो गए हैं, कब आएगा? मैं बस इतना कहती आ जाएगा। मेरा सिंदूर झूठा नहीं होता। त्योहारों में जब हर घर में खुशी होती तब मेरा दिल चुपचाप उसके नाम की आरती उतारता कि फिर एक दिन वह लौटेगा, थका हुआ, कमजोर सा, पर आंखों में वही पुराना अपनापन था। उस दिन मैंने पहली बार महसूस किया कि इंतजार ने एक दिन ऐसा मोड़ बड़ा इम्तिहान होता है। उसकी सांसें मेरे कंधों पर से उसकी हथेली पकड़ी और नहीं कहा, पर उसके सिर झुका लिया जैसे खामोशी बहुत कुछ कह रही थी। उस रात मैंने आज भी जब कोई उसकी मुड़ियां थाम ली और दूसरी हथेली सबसे बड़ी निशानी क्या है तो दिल डर रहा था, मुस्कुरा चेहरे पर वही पुरानी मुस्कान थी। मेरे माथे पर सजा यह कमजोरी ना दिखे। उसने बहुत नहीं यह आवाज में कहा, अगर मैं ना रहूं कहानी है तेरे नाम उसकी बात बीच में काट कर बोली, तब भी यह सिंदूर तेरे नाम का ही रहेगा। आंखों से आंसू बहते रहे पर आवाज नहीं कांपी, क्योंकि उस पल मुझे एहसास हो गया था कि प्यार सिर्फ साथ रहने का नाम नहीं, बल्कि आखिरी सांस तक निभाए गए भरोसे का नाम है। सुबह की पहली किरण खिड़की से अंदर आई, उसने मेरी तरफ देखा और बहुत हल्के से मुस्कुरा दिया, जैसे कह रहा हो मेरा भरोसा तुझ पर पूरा है। उस पल मैंने जाना यह सिंदूर सिर्फ मेरे मत्थे की लकीर नहीं, बल्कि दो जिंदगियों के बीच लिखा गया वह वादा है जो कभी तेरे नाम का सिंदूर। वह सुबह कुछ अलग थी, हवा भी जैसे धीरे धीरे चल रही थी, उसके हाथ की पकड़ अब हल्की हो चुकी थी, मेरी उंगलियों में उसका सारा बीता हुआ जीवन सिमट आया था। उसने आखिरी बार मेरी तरफ देखा और बिना कुछ कहे ही मुझे बहुत कुछ कह गया। मेरी आंखों से आंसू बहते रहे पर मैंने अपने माथे का सिंदूर नहीं पोंछा, क्योंकि मुझे पता था कि यह उसके प्यार की आखिरी निशानी है। जब उसने हमेशा के लिए आंखें बंद कर ली तब पूरे घर में सन्नाटा छा गया, लेकिन मेरे अंदर ही कहीं एक अजीब सी शांति थी, जैसे उसने मुझे रोने से पहले ही संभाल लिया हो। लोग कह रहे थे अब यह सिंदूर किसके लिए, और मैंने मन ही मन जवाब दिया जिसके नाम का था उसी के साथ अमर हो गया। आज भी हर सुबह जब मैं शीशे के सामने खड़ी होती हूँ तो मांग में सजा वह लाल रंग का मुझे कमजोर नहीं बल्कि मजबूत बनाता है, क्योंकि यह सिंदूर किसी एक जीवन की कहानी नहीं बल्कि उस प्यार की गवाही है जो मौत से भी बड़ा होता है। तेरे नाम का सिंदूर। उसके जाने के बाद घर वहीं रहा, दीवारें वही थी, हर कोने उसकी आवाज से खाली हो गया। सुबह की चाय अब ठंडी लगती, क्योंकि सामने बैठा 2 घंटे में
मुस्कुराने वाला कोई नहीं था। फिर भी मैं हार नहीं दिन समय पर उठती, नहा धोकर मंदिर जाती और मत्थे के सिंदूर को छूकर प्रणाम करती, जैसे उससे कह रही हूँ, देखा, तुम्हारा भरोसा आज भी जिंदा है। लोग सलाह देने आते, कोई कहता अब उम्र हो गई है, कोई कहता है अब सिंदूर किसके लिए, पर यही नहीं समझ पाया कि यह सिंदूर मेरे लिए रिवाज नहीं, मेरी सांसों की आदत बन चुका है। बच्चों की आंखों में जब भी उदासी देखती तो खुद को मजबूत कर लेती, क्योंकि उसने जाते जाते मुझे टूटने की इजाजत नहीं दी थी। रातों की उसकी तस्वीर के सामने बैठकर मैं उससे बातें करती, दिन भर की, मन की और उन खामोशियों की जो सिर्फ पति पत्नी ही समझते हैं। मुझे अब एहसास हो गया था कि प्यार कभी दुविधा नहीं होता, वह बस रूप बदल लेता है, याद बनकर, आदत बनकर, और इस लाल सिंदूर की तरह जो आज भी मेरे मत्थे पर चमकता है, यह बताने के लिए कि कुछ रिश्ते शरीर से नहीं आत्मा से जुड़े होते हैं। तेरे नाम का सिंदूर। समय के साथ लोग समझ गए कि मेरा अकेलापन मेरी कमजोरी नहीं, मेरी पहचान बन चुका है। मोहल्ले की नई बहुएं अक्सर मेरे पास आकर बैठती और अपने रिश्तों की उलझने समझ मुझसे कह जाती। मैं उन्हें कोई बड़ी सीख नहीं देती, बस अपनी मांग का सिंदूर दिखाकर कहती, इसे पहनना आसान है, निभाना मुश्किल है। कई बार त्योहारों पर जब सबके हाथ मेहंदी से भरे होते हैं और मेरे हाथ खाली, तब भी मेरे मत्थे का सिंदूर मुझे अधूरा नहीं होने देता। अब मुझे किसी के सहारे की जरूरत नहीं लगती, क्योंकि जिसने जिंदगी भर मेरा साथ थामा था, उसने मुझे खुद पर भरोसा करना सिखा दिया था। शाम को जब सूरज ढलता है, मैं छत पर खड़ी होकर आसमान को देखती हूँ और महसूस करती हूँ कि वह कहीं दूर नहीं, मेरी हर सांसों में शामिल है। मैं जान गई हूँ कि प्यार सिर्फ पाने का नाम नहीं, बल्कि खोकर भी उसे सम्मान के लिए साथ जीने का नाम है। और इसी उम्र के पड़ाव पर खड़ी मैं पूरे विश्वास से कह सकती हूँ, मेरी कहानी किसी दुख की मिसाल नहीं, बल्कि उस औरत की गवाही है जिसने आखिरी सांस तक अपने रिश्ते की इज्जत दी। तेरे नाम का सिंदूर। अब उम्र के इस मोड़ पर पहुंचकर मैंने रोना छोड़ दिया, क्योंकि कुछ दर्द आंसुओं से नहीं, मौन से संभल जाते हैं। सुबह जब धूप आंगन में उतरती है तो लगता है जैसे वह मुझे छूकर कह रही हो, तू अकेली नहीं है। मैं तुलसी के पास बैठकर देर तक उससे बातें करती हूँ और हर बात के बाद अनजाने में ही अपनी मांग का सिंदूर छू लेती हूँ। यह अब सिर्फ बीते कल की याद नहीं, बल्कि मेरे आज का सहारा बन चुका है। कभी कभी रात को नींद टूटती है तो लगता है वह अभी भी पास ही है, जैसे हमेशा की तरह करवट बदलकर कहता है, सो जाओ। उस पल दिल भारी जरूर होता है, पर खाली नहीं। मैंने सीख लिया है कि साथ हमेशा शरीर से नहीं निभाता, कुछ रिश्ते यादों में सांस लेते हैं। समाज ने मुझे विधवा का नाम दिया, पर मैंने खुद को कभी अधूरा नहीं माना, क्योंकि जिसने मुझे पूरा किया उसका नाम आज भी मेरे मत्थे पर लिखा है। अब मेरी कहानी किसी कोने में नहीं निभाने की कहानी है, एक ऐसी औरत का जिसने वक्त, हालात और तन्हाई से लड़कर भी अपने प्यार को सम्मान दिया, और जो आज भी पूरे गांव में कहती है, यह जिंदगी उसी के नाम है। तेरे नाम का सिंदूर। अब जब घर में पोते पोतियों की ललकारें गूंजती है तो मुझे लगता है कि उसकी सांसें इन हंसी की आवाजों में कहीं न कहीं बस गई है। बच्चे अक्सर मेरे पास आकर पूछते हैं, दादी, दादाजी कैसे थे? और मैं मुस्कुराकर अपनी मांग की ओर इशारा कर देती हूँ। मैंने उन्हें बताती हूँ कि उनके दादाजी कोई राजा नहीं थे, पर उन्होंने एक औरत को जिंदगी भर रानी बनाकर रखा। जब वह मेरे मत्थे को सिंदूर देखकर महसूस में पूछते हैं कि दादी अब भी यह क्यों लगती हो, तब मैं उन्हें सिखाती हूँ कि कुछ रिश्ते उम्र से नहीं, आत्मा से जुड़े होते हैं। मुझे अब किसी शिकायत का बोझ नहीं, क्योंकि जो मिलना था वह पूरे सम्मान के साथ मिला। शाम ढलते वक्त जब मैं आंगन में अकेले बैठती हूँ तो हवा में उसकी मौजूदगी महसूस होती है, जैसे वह कह रहा हो, तुमने सब ठीक निभाया। उस पल मुझे एहसास होता है कि मेरा जीवन सिर्फ मेरी कहानी नहीं रहा, बल्कि एक मिसाल बन गया उस प्यार की जो निभाया जाता है, छोड़ा नहीं जाता, और उस पहचान की जो आखिरी सांस तक कहती है, तेरे नाम का सिंदूर।
अब जब आईने में झांकती हूँ तो चेहरा झुर्रियों से भरा दिखता है, पर आंखों में कोई पछतावा नहीं होता। जिंदगी ने जितना दिया उससे कहीं ज्यादा सिखाया, और जो छीना उससे भी इज्जत के साथ स्वीकार करना सिखाया। मैं जानती हूँ मेरे दिन गिनती के होंगे, पर मुझे किसी अंत का डर नहीं, क्योंकि मेरा हर कल उसके नाम से शुरू हुआ और उसी के नाम पर पूरा हुआ। कभी कभी रात के सन्नाटे में जब दिल बहुत हल्का हो जाता तो मन उससे कहती हूँ, देखो तुम्हारा सिंदूर आज भी संभाल कर रखा है, जैसे तुमने कहा था। मुझे भरोसा है जब इसी जीवन की आखिरी सुबह आएगी तो मैं उसे खाली नहीं मिलूंगा। मेरी पहचान मेरे साथ होगी। लोग कहते हैं दुनिया याद नहीं रखती, पर मैं जानती हूँ कुछ कहानियां दिलों में रह जाती है। और अगर कभी कोई पूछे कि मेरी पूरी जिंदगी का सार क्या होता है, तो मेरा जवाब बस इतना होगा, एक नाम, एक वादा और एक पहचान, तेरे नाम का सिंदूर। कभी कभी सोचती हूँ मेरी कहानी सुनकर लोग क्या समझेंगे, दुख या हिम्मत, शायद दोनों। पर मैं चाहती हूँ कि दुनिया यह जाने कि एक औरत की ताकत उसके सहने में नहीं, उसके निभाने में होती है। मैंने जिंदगी से कभी शिकायत नहीं की, क्योंकि हर मोड़ पर मुझे उसका साथ किसी ना किसी रूप में मिलता रहा। जब मंदिर की घंटी बजाती तो लगता है जैसे वह आवाज मेरे दिल से टकराकर उसी तक पहुंचाती है। अब मुझे किसी से कुछ कहना नहीं, बस इतना चाहती हूँ कि जो भी मेरी कहानी सुने वह अपने रिश्तों को हल्के में ना ले। प्यार अगर सच्चा हो तो समय, दूरी और मौत तक पार कर जाता है। मैंने अपना सब कुछ उसी के नाम को सौंप दिया, और बदले में मुझे पहचान मिली, सम्मान मिला और एक ऐसी तसल्ली मिली जिसे शब्दों में बांधा मुश्किल है। आज इस शांत मन के साथ मैं बस यही कह सकती हूँ कि अगर दो दिल सच्चे हो तो सिंदूर सिर्फ मांग में नहीं, किस्मत में भी चमकता है। और मेरी किस्मत आज भी उसी एक नाम में से लिखी है, तेरे नाम का सिंदूर। वक्त बीत गया लेकिन उसी यादों मेरे हर कदम पर साथ चलती रही। सुबह की चाय, शाम का सूरज, बच्चों की हंसी, सब कुछ उसी उपस्थित की गवाही देता था। मैं अब बूढ़ी हो चुकी थी, पर मेरी आत्मा जवान थी, क्योंकि हर दिन मैंने उसके नाम का सिंदूर संभाल कर रखा। कभी कभी मुझे लगता कि उसकी मुस्कान अभी भी मेरी मांग से बसती है और मेरे दिल की धड़कने के साथ गुनगुनाती है। लोग अब मुझे सिर्फ बूढ़ी विधवा कहते हैं, पर मैं जानती हूँ कि मैं किसी कमजोरी नहीं, बल्कि किसी प्यार की सबसे बड़ी ताकत हूँ। यह सिंदूर सिर्फ लाल रंग का नहीं, यह मेरे जीवन का सबक है। सच्चा प्यार समय, हालात और दूरी की परवाह नहीं करता। जब मैं आंगन में खड़ी होती हूँ और हवा में उसकी खुशबू महसूस करती हूँ, तो मेरी आत्मा कहती उठती कि उसने जो वादा किया था वह आज भी कायम है, और इस पूरे जीवन की सीख, मेरी पहचान और मेरी ताकत का सार यही है, तेरे नाम का सिंदूर। तो दोस्तों, आपको यह कहानी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आगे भी ऐसी रोमांचिक कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि आप हमारी कोई भी कहानी मिस ना करें। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन अच्छा हो।